WinRAR विद पैच इंस्टॉल करने के लिए आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहाँ से लिंक दिया होगा, लिंक कॉपी करना है, वहाँ से कॉपी करके उसको नए न्यू फोन यहाँ पे टैब में आपने पेस्ट कर देना है। ये आपको ले जाएगा इस पूरे फोल्डर पे जहाँ पे ये पैच पड़ा हुआ है। यहाँ से आप जो इसकी एक्सी फाइल है, ये इसकी एक्सी फाइल है, इसको डाउनलोड कर लें पहले। फिर उसके बाद जो है आप इसको पैच की एक्सी फाइल को डाउनलोड करेंगे और इसको डाउनलोड करेंगे। ये इकट्ठे डाउनलोड नहीं होंगे, हमें ये 3 फाइलें चाहिए। ये फाइल है, अगर आपका पैच डिलीट हो जाता है आपके एंटीवायरस की वजह से, तो फिर आप इसको डाउनलोड करके इसमें से पैच हासिल कर सकते हैं। ये हमें 3 फाइलें डाउनलोड करनी है। हम पहले इस फाइल को डाउनलोड करते हैं। ये WinRAR की एक्सी फाइल है। ओके, स्टार्ट डाउनलोड। ये हमने WinRAR जो है इसको डाउनलोड कर लेंगे। फिर हम यहाँ से इसकी पैच जो है जिससे ये रजिस्टर्ड हो जाएगा, हम उसको डाउनलोड करेंगे। ये हमारी जो है WinRAR की एक्सी फाइल डाउनलोड हो गई। अब हम दूसरी जो है पैच के लिए फाइल डाउनलोड करेंगे, उसका पैच हम डाउनलोड करेंगे। ये पैच फाइल डाउनलोड हो जाएगी। इसके बाद हम जो है ये पैच डाउनलोड हो गया। बाद हम ये इसकी इंस्ट्रक्शंस तरीका जो है इसके इंस्टॉल करने का डाउनलोड कर लें यहाँ से। यहाँ पे आप इंस्टॉल पैच WinRAR के ये फाइल यहाँ पे डाउनलोड हो गई है। छोटी फाइल भी IDM डाउनलोड हो गई है। हम यहाँ से आप ये फाइल देख सकते हैं। हम यहाँ से ये फाइल आपके जहाँ पे डाउनलोड्स पे पड़े हुए हैं, ये हमारा WinRAR आ गया और ये यहाँ पे आ गया। ये यहाँ पे इंस्टॉलेशन का तरीका है। इसमें देखिए बत्ती कुछ हमारी 464 बिट है, क्योंकि हम विंडोज 64 बिट ही होगी 10 यूजली आपकी। इसमें वो ओपन आपने करना है ये एंड इंस्टॉल इट, इसको ओपन करना है और इंस्टॉल कर देना है। ये मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल है, लेट अस सी। मैसेज है तो ओके, ये इंस्टॉल हो गया। ओके, दूसरा स्टेप इसमें क्या है, रन पैच। अब हम पैच यहाँ से रन करेंगे। हमने पैच रन कर दिया, इसको यस कर देना है और ये इसको हमने चला देना है। ये इसका साइड पे लेके जाएगा, इसको आप क्लोज कर सकते हैं। ये यहाँ पे फिनिश हो गया और ये आपका जो है दैट्स ऑल, एंजॉय। ये हमारा WinRAR जो है इस तरह इंस्टॉल हो गया। ठीक है दोस्तों, क्योंकि आपको WinRAR की जरूरत पड़ेगी और इसके लिए